हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? वेलकम बैक टू अदर क्रैक में। आज हम लोग करने वाले आईफोन 14 का अनबॉक्सिंग एंड देखने वाले कैसे। तो आईफोन भाई कहाँ है भाई? डब्बा फेंक। अबे भाई सही से फेंक दो, सही डब्बा कुछ हो गया भाई। तो दोस्तों भाई फाइनली गिराने के बाद हमारे पास आईफोन 14 है। तो देखते हैं, ठीक है नहीं। चलो खोलते हैं अनबॉक्स। भाई साहब जस्ती को भाई, भाई बॉक्स कर या पकड़ भाई। जस्ती को क्या लग रहा है भाई? अमेजिंग भाई। भाई इसी बात पे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब होते कर देना, ठीक है भाई? ठीक है तो भाई फिर भाई फोन पकड़ भाई, सही से पकड़ना, इस बार गिराना मत। हाँ तो भाई ये बॉक्स में और कुछ नहीं है, बॉक्स में दिखाने के लिए कुछ भी नहीं है भाई। बॉक्स में दिख भाई, फोन ला। हाँ तो भाई इसको कर लेते हैं ऑन एंड हाँ हो गया। अब भाई जस्ट फोन को देखो, जस्ट भाई अमेजिंग लग रहा है, सही में अमेजिंग लग रहा है। एंड भाई जस्ट ऐसे फोटोज तो खींचने पड़ेंगे ना। तो एंड ये फ़ोन है। एंड भाई इसका कुछ डिटेल रिव्यू मैं बनाऊंगा एंड इसके साथ इसका मैं ऑनलाइन फ़ोन के साथ कंपेयर भी करूंगा जो मेरे पास है। ठीक है तो इसका फीचर मतलब भाई आईफोन 14 आया तो भाई इसका फुल टू कंपेयर करेंगे, फुल टू टेस्ट करेंगे। तो इसी बात पे भाई वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ। बाय।